स्वागत है आपका न्यूज़ हिमाचल के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम आनंद सूद है और तहसील रक्कड़ के अंतर्गत ग्राम पंचायत कलोहा से कलोहा से स्लेटी मार्ग पर पुली क्षतिग्रस्त होने से बड़े वाहनों के लिए आवाजाही बंद हो चुकी है। और वीडियो के माध्यम से आप देखेंगे कि पुली जो है एक साइड से पूरी जो है नीचे गिर गई है। धीरे धीरे जो है पानी के रिसाव के कारण जो है पुली टूटती जा रही है। उसके बाद छोटे वाहनों के लिए भी वहाँ से गुजरना मुश्किल होगा। अगर आप